तो भाई लोग ये डबल डोर रेफ्रिजरेटर वायरिंग है, ये हमने प्रोजेक्ट बनाया है सेकंड ईयर में। और ये जो है ये फ्रीजर सेक्शन है। ये फ्रीजर सेक्शन के अंदर कंपोनेंट लगे हुए हैं। ये है ऑपरेटर, ये जो दिख रहा है ये ऑपरेटर है। ये ऑपरेटर फैन मोटर है। और ये जो लगा हुआ है ये बायोमेटल है। ये बायोमेटल के बाद ये जो है ये थर्मल फ्यूज़ है। इसको आप क्लोज से दिखा देता हूँ। ये है थर्मल फ्यूज़। थर्मल हीटर है, ये हीटर है। हीटर के बाद ये है अपना थर्मोस्टेट। ये थर्मोस्टेट का सेंसर ऑपरेटर से जुड़ा होता है। तो ये भाई लोग फ्रीजर सेक्शन हो गया। अभी नीचे आ गए हम लोग। कंप्रेसर है, ये वाला कंडेंसर है। ये कंडेंसर को ठंडा करने के लिए हम लोग ने फ़ैन मोटर लगाया है। तो भाई लोग यही है, ये है रेफ्रिजरेटर की वायरिंग। ड्राइंग बनाया है इसने हम लोग। इसमें देख लो आप लोग और समझ लो डबल डोर की।